अभी वह टैक्सी से उतरी ही थी कि लपक ककर मैं उसके पास पहुंच गई मैंने कहा कि वह टैक्सी अभी जाने न दे उमद कुछ पूछे कि इससे पहले मैं झबट पड़ती हुई अपने कमरे की तरफ बढ़ गई सामान नौकर नौकर के बजाय खुद उठाकर किसी किसी तरफ लड़खड़ाती हुई टैक्सी के पास आई कुमुत परेशान हो आई मैंने उससे सिर्फ इतना ही कहा घर चलो वही सब कुछ बताऊंगी बता दूंगी छोटी सी कोठरी कहा जा सकता है छोटी सी कोठरी कहा जा सकता है उसे एक बड़ी कोठी के सर्वेंट क्वार्टर की मामूली सी कोठरी अक्सर दूसरा होता तो शायद मन से निकलता कि महलों से झोपड़ी में आ गई लेकिन कुछ सोच न सकी हुकूमत की सहानुभूति से वह कोठरी बिना सजावट के ही सज आई थी लेकिन फिर भी मन बहुत उद्विग होकर भटकने लगा सामान खोलकर रखते हुए बार बार बरसों पहले का अपना वह घर स्मृति को छू जाता था जिसे कभी मैंने मैंने और शोभन ने बड़े यत्न से गुल, गुलाब पनसुतिया और नील कमल उगा उगा कर अपने हाथों से सजाया था उसमें कैकट्स पर लगाए चढ़ा दी थी वह सुंदर सा घरौंदा था जिसे बड़े प्यार से सजाया था वह घर सादा था लेकिन सुख के सुख से फूलता था कहा होगा कैसा होगा उस घर का सुख सौरभ डाल से गिरे किसी पत्ते की तरह बरसों में भटकी हूँ और आज अगर कुमुद का स्नेह मुझे फटका न लेता तो किसी अतल में ठहराना हो होता यह नहीं जानती सहारा और साया सहारा और साया उसने कहा थे कि वह जीवन भर मेरे लिए खड़ा रहेगा मुझे छाया देगा स्मूदी के स्मूदी के स्पर्श से मैं सिर उठी जैसे कोई किसी कपड़े हुए किसी कपटे कटे हुए अंके तनु तंतु छूकर हरे कर गया हो बरसों में भटकाव के बाद कुमुद के स्नेह की इस अंजूरी ठहर कर मैंने जैसे मुहाविष्ट हो जाई, डूब डूब जाने लगी झूठी त्री से चमकती हुई दूर तक फैली रेत और रेत में झूठे अनहोनी घट जाए शायद आज शाम मुझे कोई लिखाने चला आए शायद ये विवश चरण उसके दरवाजे तक जाकर ठहर जाए शायद नेक्स्ट But next time. Thank you.